जब यह लड़की देखती है कि उसका पति फोन चलाते चलाते सो गया है तो वह उसके पति के फोन से लाइव चला जाती है और उसके पति तो सो रहे थे इसलिए उन्हें कुछ भी समझ नहीं आता। वहीं लाइव पर बहुत सारे लोग उन्हें देखकर हंसने लगते हैं। लेकिन इसके बाद ऐसा कुछ होता है जिसकी लड़की ने सच में उम्मीद भी नहीं की थी। मैं तुम्हें दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर तुम्हें मेरा ये पप्पी क्यूट लगे तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस पप्पी को देखो, कोई मदद नहीं करता। अगर तुम एक दिलवाले इंसान हो तो इस पप्पी के लिए एक रेड हार्ट कमेंट करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि वो भी इस पप्पी के लिए दुआ कर सकें। इसके बाद तो लड़की उसे सोते से जगा देती है और लड़का समझ जाता है कि उसे देखकर बहुत सारे लोग हंस रहे हैं, इसलिए वह जल्दी से लाइव बंद कर देता है।